संभालो हेलो संभालो प्रभु अपनी कावड़ बना गए हम तेरे। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। और आज अपन जा रहे हैं, फाइनली आज अपन जा रहे हैं अपनी बाइक में टायर डलवाने, बैक टायर डलवाने। जो जितने टाइम से 98% यूज़ हो चुका है, उससे भी ज़्यादा हो चुका है अभी तो फिलहाल। बट कैसे न कैसे इतने टाइम अपन ने मैनेज कर लिया। अभी पहले तो मैं वहाँ जाके आ चुका हूँ, वहाँ पे उसको पेमेंट वगैरह सब कर दिया मैंने। अब बस ले जानी है अपनी बाइक और बाइक ले जानी है अपनी, और बस टायर इंस्टॉल करवानी है। उसमें सारा पेमेंट वगैरह सब उसका पेमेंट कर दिया अपन ने। ये नई चित्तौड़ का मेरे को आइडिया नहीं है क्या, मतलब रजिस्ट्रेशन कैसे क्या है, आइडिया नहीं है। बाद में उनसे पूछते हैं और आपसे बताता हूँ मैं। बाकी टायर बहुत अच्छा हुआ है, बाकी टायर की ग्रिप बहुत बढ़िया है। तो भाई ये सीटी मतलब चित्तौड़ है ना, मतलब चित्तौड़ करके कोई भी सीट को भाई पता तो मजा आता है वैसे। मतलब क्या होता है सी चीज HS 1000 इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है भैया वो तो। पीछे का बदमावती में और यहाँ से यहाँ से तो भी रास्ता आइडिया नहीं है, या फिर कोई कुछ गली है यार, इतना नंबर को कंफर्म नहीं कौन सी गली है, बट वहाँ चले जाएंगे कैसे करके। ये एक्चुअली मेरे मौसा जी के साथ में गया था। आ गया शहर में यही है ये। अभी अपन आपको दिखाता हूँ ये टायर, और ये क्या बोलते हैं इसको बर्न आउट करके इस टायर को फाड़ेंगे अपन। उसके बाद में फिर वो टायर इंस्टॉल करवाएंगे। इधर अपन टायर लिया है, इधर से ही अपन करवाते हैं।
तो भाई ये टायर को आपको दिखा दूँ, ये तो बिल्कुल ही खत्म हो चुका है, इसको बढ़ाने करके भी फाड़ देंगे अपन कम्प्लीटली। और इधर डलवाते हैं। तो भाई ये रहा अपना टायर अपोलो का, ये डाल दो उसमें। ये डाल दो उसमें, पेमेंट कर दिया चालू है, स्किप कर दिया। प्रॉब्लम है क्या? प्रॉब्लम है काम ही यही है यार हमारा तो। चलो कोई बात नहीं, स्किप कर दूँगा बोल दो। बता दूँगी मेरे अभी अभी मैंने स्टार्ट किया, ऐसे स्टार्ट तो मेरे साल भर से है, बाकी वीडियो बहुत कम बनाता हूँ। अभी मेरे को शॉप भी है ना, तो वो भी देखना पड़ता है मेरे को। अभी फिलहाल तो 200 होने वाले सब्सक्राइबर, धीरे धीरे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाइक पहले मेरे पास थी, सेम थी, वो रेड कलर की, डाल दो उसमें टायर, ठीक है ना? आप बोल लिया भाई। अभी ये यहाँ पर टायर डलवाते हैं अपन। ये इसका कैमरे का लेंस निकल गया भाई, ये बेइज्जती करवाता हर बार, कहीं पे भी गिर जाता, हल्का सा हाथ लगते ही गिर जाता है। इसको वापस से अभी सेटअप कर दो ताकि इससे वाइड एंगल प्रॉपर आ जाए अपना। इधर आकर इसको रखना चलेंगे। लगा दिया, अभी तो ये लिमिट लगा दिया बस। भैया के सामने तो भैया अपनी मतलब सब दिखा कर दिया। जैसे ये यहाँ पे आया है ना चित्तो, उस टाइम से मतलब यहाँ पे मेरा नुकसान ही हो रहा है। इस बार तो ये स्केच आ गया, ये इधर आ गया, इधर ये दोनों एलिवेटर निकल गए थे, बच्चे गिरा देते यार इधर। ये अपना नाम अभी पूरा निकलेगा। ये यहाँ का पूरा व्यू चेक करिए आप। सीएट टायर, स्वास्तिक टायर, ये भैया जो चाय दे रहे हैं ओनर है। बाकी यहाँ से मैंने सेकेंड हैंड टायर लिया, बहुत अच्छा है। प्रीमियम अपोलो का मेरे को मिल गया, अपोलो अल्फा H1 डलवाना था, फिर वो तो मिला नहीं, नया भी नहीं मिला, और सेकेंड में भी नहीं मिला। तो अपने को अपोलो की पैसा टायर मिला है। भैया तेरे चाय पी लो, अपने टायर में पीनी यार, अभी खाना खा के मिला तो कुछ और पीने का, मतलब अब तो कुछ और पीने का टाइम हो गया खाना खाने के बाद। जो लेजेंड है वो समझ गए होंगे। ये सारे टायर अवेलेबल हैं यहाँ पे। ये तो अपने अपोलो का सिस्टम मिल गया, ये सारे लगभग नए टायर, एक वन नहीं मजा tahu tahu nih करे ये उड़ा निकाल दे उड़ा वाला मुझे हुई है
गर्मी निकल गई, शटर खोलना ही पड़ेगा। चाय हो गया? नहीं चाय नहीं। और चौधरी, और चौधरी, चौधरी आना जल्दी। पानी भरो यार। चलो। क्या भैया इंस्टॉल कौन करेगा टायर? इंस्टॉल कौन करेगा उसमें? इसमें मतलब गाड़ी में टायर कौन लगाएगा? कोई भी लगा देगा। नहीं मेरे को क्या वो बर्न आउट करके टायर फाड़ना है, तो एक बार आप चेक कर लेते। फाड़ना उसको, फाड़ना? अरे यही चलाओ ना, रेस दो ना बदला। हाँ तो वही फाड़ना है, एक बार आप चेक कर लो, कम्प्लीटली आ जाएगा 140 70 17 ये वो भी। ट्यूब लगेगी बस? नहीं ट्यूब नहीं, ट्यूबलेस ही है। ये तो क्या पूरा ही खत्म है, वैसे ही मेरे को तो फाड़ना ही था ये। 17 है ना ये। हाँ हाँ हमें तो आ जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं है। आ जा फाड़ दूँ? भैया से पूछना पड़ा था एक बार और से। वो क्या है कि फिर मान लो फाड़ने में आप पावर दोगे, ट्यूबलेस नहीं हुआ तो फिर बाद में आप नहीं ट्यूबलेस ही है ना? नहीं ये तो ट्यूबलेस है, वो वाला अपन डालेंगे ना। हाँ उसकी बोल रहा हूँ। वो भी ट्यूबलेस ही तो है, अपोलो का है ना, वो तो ट्यूबलेस ही होगा। चलो ठीक। एक बार भैया से पूछ लो वरना फिर। नहीं हो गया ना, नंबर बराबर है, कोई दिक्कत नहीं। आपने बात कर ली रेट वाले की? तो हाँ रेट वेट की तो आपकी सब बात पैसे दे दिए पहले आया था ना देखना है, तभी पैसे वैसे सब दे दिए मैंने कोई तो। दिक्कत नहीं है। फाड़ दो, पूछ लो एक बार भैया। एक बार आप देख लो 140 70 17 ही है, उसको क्या मेरे को बर्न आउट करके फाड़ना है। सेम नंबर है? सेम 140 70 17 ही है। अब आएगा ना? नहीं वो भैया बोलो ट्यूबलेस ही है ना, वो भी अपोलो का ही है। हाँ ट्यूबलेस ही है। तो फिर फाड़ दूँ मैं इसको, कोई दिक्कत तो नहीं? आना कैसे? घुमा घुमा कर फाड़ना है मतलब, अच्छा बर्न आउट करना है मतलब ऐसा। हाँ तो इसको फाड़ूंगा फिर वो डलवाऊंगा, इंस्टॉल वो करूँगा। ठीक है। ठीक है ना? हाँ इसको अभी बंद करते हैं डिब्बी, ट्राई करते हैं यहाँ पर फटेगा कि नहीं फटेगा। एक बार ये निकाल देते हैं अपना कैमरा। टायर वॉश करके देखते हैं कहीं पे, मतलब पंचर वंचर भी टायर नया हो या पुराना चेक करना ज़रूरी है भाई। ये देखो क्या और ये अपना भाई अपने को बोल रहा था एक बार चेक करके आते हैं। ठीक है चेक किया कंप्लीट, कोई दिक्कत तो नहीं? फाइनली गई अपन ने टायर बदला दिया है, अब चलते हैं घर पे। तो भाई अब अपन आ चुके हैं घर पे और आप देख सकते हो व्यू बिल्कुल बारिश आने जैसा पूरा मौसम हो चुका है। ये चेक करो आप, ये अपने चित्तौड़ का किला पूरा
तो भाई मेन बात पे आते हैं कि मैंने वो टायर क्यों नहीं फाड़ा भाई, क्योंकि अपने को चाहिए थी प्लेन, मतलब सीसी, मतलब वो थी सीसी रोड, अपने को चाहिए थी डामर रोड, वो पत्थर कंकड़ वाली रोड होती है ना वो, उसमें टायर जल्दी बढ़ता है। अब सीसी रोड में बहुत टाइम लगता है टायर फाड़ने में, क्योंकि वो प्लेन होती है रोड, उसमें सीमेंट का यूज़ करते हैं इसलिए। तो अपने पास इतना टाइम था नहीं, तो मैंने रहने दिया, क्योंकि मेरे को बाहर भी जाना था, 150 किलोमीटर दूर मेरे को वापस जाना था, तो मैंने रहने दिया है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।